दोस्तों ट्रेन में सफर कर रही एक महिला की तबीयत रात में अचानक खराब हो गई। जब उसने ट्रेन के कर्मचारी को बताया तो रेलवे कर्मचारी ने उस महिला के साथ किया ऐसा जिसे जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आखिर उस महिला के साथ क्या हुआ था, आइए जानते हैं छोटी सी वीडियो में। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों एक घटना बरौनी एर्नाकुलम राप्ती सागर एक्सप्रेस की है, जो कि वो महिला कानपुर से कटपाड़ी तक सेकंड एसी में यात्रा कर रही थी। तो उस महिला की तबीयत अचानक खराब होने लगती है। फिर उसने ट्रेन के सेकंड एसी में ड्यूटी कर रहे कोच के कंडक्टर को बोला कि मुझे ऑक्सीजन सिलेंडर की जरूरत, मुझसे सांस नहीं लिया जा रहा है। फिर उस कोच के कंडक्टर ने महिला की हालत देखकर तुरंत इसकी जानकारी अगले स्टेशन भोपाल स्टेशन के स्टेशन मास्टर को दिया। फिर रेलवे के कर्मचारी ने तुरंत रेलवे डॉक्टर को सूचित किया और साथ में आसपास